हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे पालतू जानवरों के नाम यानी कि पेट एनिमल्स नेम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है गाय। गाय को इंग्लिश में कहते हैं काऊ। दिस इज अ काउ। इसे गाय कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है खरगोश। खरगोश को इंग्लिश में कहते हैं रैबिट। दिस इज अ रैबिट। इसको खरगोश कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है कुत्ता। कुत्ते को इंग्लिश में कहते हैं डॉग। दिस इज अ डॉग। इसको कुत्ता कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है बिल्ली। बिल्ली को इंग्लिश में कहते हैं कैट। दिस इज अ कैट। इसको बिल्ली कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है मछली। मछली को इंग्लिश में कहते हैं फिश। दिस इज अ फिश। इसको मछली कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है सुअर। सुअर को इंग्लिश में कहते हैं पिग। दिस इज अ पिग। इसे सुअर कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है तोता। तोते को इंग्लिश में कहते हैं पैरट। दिस इज अ पैरट। इसको तोता कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है बतख। बतख को इंग्लिश में कहते हैं डक। दिस इज अ डक। इसको बतख कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है घोड़ा। घोड़े को इंग्लिश में कहते हैं हॉर्स। दिस इज अ हॉर्स। इसे घोड़ा कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। देखो बच्चों, ये है भैंस। भैंस को इंग्लिश में कहते हैं बफेलो। दिस इज अ बफलो। इसे भैंस कहते हैं। ये एक पेट एनिमल है। Thanks for watching. If you like my video, please like and subscribe my channel. Thank you.